मेरा ये गर्म पानी वाला हीटर ठीक हो सकता है क्या? फैन मोटर खराब है और नई लगवाने में 500 युआन अरे लगेंगे। नहीं, बस वायुदाब स्विच ही खराब है। नया लगवाओ तो सिर्फ कुछ युआन में हो जाएगा। तो फिर ठीक कर दीजिए। आधा घंटा हो गया, अब तक ठीक क्यों नहीं हुआ? बस हो ही रहा है। लगता है वायुदाब स्विच बदलने से बात नहीं बनी। आपकी फैन मोटर भी खराब है, वो भी बदलनी पड़ेगी। और ऊपर से आपका तापमान सेंसर भी काम नहीं कर रहा, वो भी बदलना होगा। दोनों चीजें बदलनी होंगी। कुल कितना खर्च आएगा? ज्यादा नहीं, कुल मिलाकर 800 युआन। 800 ये ज्यादा नहीं हुआ? देखिए, मैंने आपकी सर्विस फीस भी नहीं जोड़ी, और जो वायुदाब स्विच था वो तो आपको फ्री में दे रहा हूँ। फैन मोटर और तापमान सेंसर मिलाकर 800 युआन वाजिब है। हम सिर्फ क्वालिटी वाले ओरिजिनल पार्ट्स लगाते हैं, कोई समझौता नहीं।